सर्दियों का मौसम आ गया है और ये सीज़न ही ऐसा होता है ना कि जहाँ पर बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार पड़ते हैं, इनमें वायरल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आज मैं आपको जो रेमेडी बताऊंगी ना, तो वो बच्चे हो या फिर बड़े हो, सर्दी और ज़ुकाम को ट्रीट करने में ना बहुत मदद करेंगे। लेना है कच्ची हल्दी, तो ये कुछ अदरक की तरह ही लगती है। इसे छील कर ग्रेट कर लीजिए और एक पैन में डालकर इसमें डालेंगे 700 ml वाटर और 1 चमचा कुटी हुई अदरक, और स्लो फ्लेम पर आपने इसे बॉईल आने देना है। 10 से 15 मिनट तक उबलने दीजिए। जब इसका पानी सूखकर आधा कर लीजिए और अब इसे स्ट्रेन कर आपने इसे बच्चों को 10 ml तक देना है और बड़े इसे 30 ml तक ले सकते हैं। तो दिन में 2 बार आपने इसे इस्तेमाल करना है। सेकंड है स्टीम, जो कि आप दिन में से 2 से 3 बार अपने बच्चे को दे सकते हैं, जिससे जो बार बार म्यूकस बनता है ना, तो वो स्टीम से पिघल कर थ्रू आउट हो जाएगा।